हेलो दोस्तों, नमस्कारम। वेलकम टू माय चैनल रेमेडिया होम्योपैथिका। आज हम बताएंगे आपको ड्रोसेरा, उसके उपयोग, पोटेंसी और किस बीमारी में उपयोग होती है। चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़े रहें, देखते रहें रेमेडिया होम्योपैथिका। आज की मेडिसिन है ड्रोसेरा। इसका वूपिंग कफ मतलब कुक्कुर खांसी पर बहुत अच्छा असर है, ठीक करती है। मास्टर हैंडमैन बताते हैं कि कुक्कुर खांसी के लिए बहुत ही अच्छी और मुख्य दवा है, जो मरीज भो भो करके खांसता है और उसका म्यूकस स्टंजी तार लाइक होता है, निकलता है। बताते हैं कि इसकी एक ही खुराक काफ़ी होती है कुक्कुर खांसी के लिए। 30 पोटेंसी में देने पे ये रोग 7 से 8 दिन में चला ही जाता है धीरे धीरे। और उनका कहना है कि दूसरी मात्रा नहीं देनी चाहिए। पहली मात्रा का असर 7-8 दिनों तक रहता है और जिससे बार बार दिए जाने पे ये दिक्कत बढ़ा सकती है ठीक करने के बजाय। इसकी इतनी कारगर है एक ही खुराक कि आप 7 दिनों तक बिना खुराक लिए ही काम चला सकते हैं, बेहतर हो जाएगा। बताते हैं कि जो श्वास नलिका होती है उसके ऊपर की भाग लैरिंग्स पर, वहाँ सरसराहट सा महसूस होना। जो रोगी बिस्तर पर सिर रख के लेटता है, खांसी शुरू हो जाती है। ठंडी हवाओं खाने पीने से खांसी बढ़ जाती है, तो वहाँ पर ड्रोसेरा बहुत शानदार रूप से काम करती है। कई बार व्याख्याताओं का स्वर भंग हो जाता है, जो बातें देते हैं, जो बोलते हैं, स्पीच देते हैं, गवैया होते हैं लोगों का, तो छोड़ छोड़ बोलते हैं। उपदेशक, व्याख्याता, गायक, गला बैठते बैठते दुखने लगता है, गले में खराश होने लगती है, आवाज़ें फट जाती हैं, बोलने में बहुत जोर लगाना पड़ता है। तो ऐसी हालत में बहुत अच्छी तरीके से काम करती है। हाँ, एक चीज़ और, डॉक्टर हैनीमैन और टायलर भी बोलते हैं कि ये टीबी रोग के लिए बहुत शानदार दवा है। ये तो वूफिंग कफ मतलब कुक्कुर खांसी के लिए तो प्रयोग किया जाता है, परंतु साथ साथ में ये टीबी के लिए बहुत शानदार दवा है। चिकित्सकों को ये बात भी ध्यान दी गई कि श्वास नली में खुरखुराने वाली खांसी क्षय रोग बहुत ज़्यादा परेशान करती है। टायलर अनुभव बताते हैं कि हड्डी जोड़ों में जो ग्लैंड से क्षय रोग की स्थिति पाई जाती है कई बार ना, बोन में बोन ट्यूबरकुलोसिस वगैरह, तो वहाँ भी इसका अद्भुत और चमत्कारी प्रभाव है उनका, ऐसा बताया है टायलर साहब ने। मटेरिया मिल्क प्यूरा में भी लिखा गया है कि कंधे, जोड़ों, गिट्टे की हड्डी, अस्थियों में छोटे मोटे सभी जोड़ों में भी अगर मिलता है ट्यूबरकुलोसिस, वहाँ के लिए भी बहुत अच्छी है। ड्रोसेरा वंशागति जो होती है, मतलब जेनेटिक्स आप चली आ रही है वंशागत ट्यूबरकुलोसिस, उसको भी ठीक करने से कर देता है, मुक्त कर देता है। पुराने से पुराना नज़ला, गले की खराश बने रहने की स्थिति को भी ठीक कर देता है। हाँ, फेफड़े और श्वास नलियों में कफ भर जाए और वहाँ के लिए भी बहुत प्रभावकारी है। इसका प्रयोग, इस औषधि का प्रयोग चिकित्सक की सलाह से ही लें, चिकित्सक से ही लें। बहुत अच्छी दवा है। दीर्घकालीन निद्रानाश तथा नींद से जगने के बाद भारी पसीना, ये दोनों औषधि क्षय रोग के लिए बहुत अच्छी दवा पाई गई है। इसका 30 और 200, हाँ खास बात चेतावनी समझा जाए कि इसकी पोटेंसी जो होती है 30 या 200, लेकिन कुक्कुर खांसी में इसकी मात्रा दोहरानी नहीं चाहिए। एक बार दे दिया तो दे दिया, फिर अगली बार नहीं देना है। धन्यवाद।